हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल कनेक्टर्स एंड वायर्स में। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ 3 पिन की सीपीयू कनेक्टर। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। ऐसी 3 पिन की सीपीयू कनेक्टर है, देख सकते हैं। फुल्ली ब्रास की पिन और काफ़ी अच्छा कनेक्टर है इसका। गाइस जो इसकी लेंथ है 12 इंची लेंथ है इसकी, और जो तार इसके अंदर यूज़ हुई है 1440 की फुल्ली कॉपर वायर है दोस्तों, देख सकते हैं। गाइस ये 100 पीसेस का बंडल है। गाइस जो इसका प्राइस है 2 रुपये पर पॉइंट है। गाइस ये फीमेल पार्ट है इसका, देख सकते हैं। सो गाइस ये 100 पीसेस का बंडल आ जाता है गाइस 600 रुपये का। गाइस ये हमारे पास फुल्ली होलसेल प्राइस में मिलेगा, जितने चाहिए उतने हमारे पास ऑर्डर पे बनाए जाते हैं। फुल्ली होलसेल प्राइस में मिलेंगे। इसी प्रकार से 2 से लेके 10 तक की सारी रेंज अवेलेबल होती है गाइस इसकी सीपीयू कनेक्टर की हमारे पास, वो भी होलसेल प्राइस में मिलेगा। सो गाइस इसे होलसेल प्राइस में परचेस करने के लिए अभी संपर्क करें। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल मिल जाएगा दोस्तों। सो गाइस इसे होलसेल प्राइस में परचेस करने के लिए अभी संपर्क करें। गाइस वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर कमेंट और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर बताएं गाइस। ओके गाइस, थैंक यू। मिलते हैं अगली वीडियो में।